पेश है हाई क्वालिटी डोर हिंज बाय फोरम हार्डवेयर। ये आता है बेहतरीन डिजाइन और टिकाऊ बिल्ट क्वालिटी के साथ। चलिए देखते हैं फोरम डोर हिंज को कैसे इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले हम पेंसिल की मदद से हिंज की साइज का मार्किंग करेंगे। मार्किंग के अनुसार ड्रिल से दरवाजे की फ्रेम में ग्रूव कटिंग और होल ड्रिलिंग करेंगे। अब इस लॉक में डोर हिंज को इंस्टॉल कीजिए। स्क्रू की मदद से हिंज को डोर और डोर फ्रेम के साथ कनेक्ट कीजिए। फोरम डोर हिंज में आपको मिलते हैं स्मूथ एंड विस्पर क्वाइट डोर मूवमेंट। ये बने हैं हाई क्वालिटी जंग प्रतिरोधी 100% ब्रास मटेरियल से। ये एसएस, ब्लैक और एंटिक के फिनिश में उपलब्ध है। स्मूथ, साइलेंट, सिक्योर, ट्रस्ट फोरम हिंजेस।